कप सिरप पीने से बच्चों की मौत होगी। इससे बड़ी विडंबना देश के लिए क्या हो सकती है? तो आपको जो फार्मा कंपनी जो डेक्स्ट्रोमिथार्फोन बनाती है या कोई भी सिरप बनाती है तो उसके बहुत सारे प्रोसीजर होते हैं। अगर क्या उन्होंने या तो फिर प्रोसीजर फॉलो नहीं किए कि भाई हम लोग सरकारी टेंडर में अपना माल डाल रहे हैं तो हमें कोई दिक्कत नहीं, हम आगे बहुत ज़्यादा कमीशन देते हैं, इसलिए कुछ भी जनता को दे दीजिए, तो ये बहुत ही गंदी चीज़ हो रही है। सरकार ने औषधि नियंत्रक हर जिले में बना रखे हैं, तो या तो फिर वो सरकारी अस्पताल में जाकर के औषधियों की चेकिंग नहीं करते हैं, उनके बेच नंबर की चेक नहीं करते हैं, तो फिर बेचारे आम आदमी इसका शिकार होता है। सरकार को इस ओर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि आम आदमी ही है जो कि सरकारी अस्पताल में दवा लेने के लिए जाते हैं। एक तरफ प्रधानमंत्री जी जेनरिक बढ़ा रहे हैं, दूसरी तरफ लोगों की जान जा रही